अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास है Z210F है। दोस्तों आज हम बताएंगे कि इसका क्या नाम है चार्जिंग पिन किस तरीके से चेंज किया जाता है। इसका बहुत आसान तरीका इंशाल्लाह हम बताएंगे। इस तरीके से इंशाल्लाह कोई भी चेंज कर सकता है। ठीक है दोस्तों, आइए हम बताएंगे किस तरीके से चेंज किया जाता है। देखिए ये सोल्डर है, पेस्ट है। ठीक है, इसको ले लीजिए। इसके पहले फिर जहाँ जहाँ ये इसका वो रहता है वहाँ पर लगा लीजिए। ठीक है, फिर उसके बाद थोड़ा सा इधर साइड पे भी लगा लीजिए। ठीक है, लगाने के बाद फिर ये शोल्डर ले लीजिए। इसको हल्का से सोल्डिंग कर दीजिए। दोस्तों हल्का से अब ये वो हो गया है। अब इसको ब्लोअर पे हम हीट करेंगे हल्का से, माइक बजाकर। माइक के ऊपर तक वो ना जाएगा। ठीक है, चला गया। ठीक है, अब दोस्तों देखिए ये एक भी प्रिंट कहीं से गायब भी नहीं हुई है। फिर इसको हम पेट्रोल से साफ़ कर लेंगे। इस तरीके से दोस्तों अगर हम चार्जिंग पिन किसी भी मोबाइल के हम चेंज करेंगे, अगर ये तरीका इस्तेमाल करेंगे तो प्रिंट किसी भी मोबाइल की एक भी प्रिंट नहीं जाएगी। वैसे लोग करते हैं तो प्रिंट उरिंट निकालने में बोर्ड जल जाता है, प्रिंट उतर जाती है। देखिए, देख रहे हैं एकदम ज़रा भी कोई दिक्कत नहीं आई है, पूरा एकदम से ठीक ये हो गया। ठीक है, अब हम चार्जिंग पिन ले लेंगे। ये देख रहे हैं, ये चार्जिंग पिन है। ठीक है दोस्तों, इसको हल्का से ये पिन पर सोल्डिंग कर देंगे। ताकि ये आसानी से पकड़ ले। ठीक है दोस्तों, अब एक काम करेंगे, ये माइक हल्का से ढाक देंगे और ये पतला वाला ब्लेड ले लेंगे। एकदम आसान तरीका है दोस्तों। ये उतरने के बाद इसमें हल्का से छेद कर देंगे, सुराख कर देंगे। ठीक है दोस्तों, देख रहे हैं ये सुराख हो गया। अभी इस तरीके से
वालेकुम अस्सलाम। तो दोस्तों ये चारों वो एकदम देखिए, इधर दिखाइए, देखिए एकदम पिन अपनी जगह पे जाकर बैठ गई है। अब इसमें दोस्तों एक काम करेंगे, तो थोड़ा सा पेस्ट लगाकर इसको सोल्डिंग बस हल्का से मार देंगे, बस इसकी कहानी खत्म हो जाएगी। ये ऊपर से हल्का से सोल्डिंग अच्छे तरीके से कर देंगे ताकि शिकायत ना रह जाए। दोस्तों देखिए, एक नंबर की ये पिन बैठ गई है। अब ये हम इसको साफ़ कर देंगे, पता भी नहीं चलेगा कि ये चार्जिंग पिन हुई है कि नहीं हुई है। देख रहे हैं, ज़रा भी नहीं पता चलेगी। दोस्तों देख रहे हैं, एक ही बार में उठा लिए है। ठीक, अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।